गुलाब बाग में नई टॉय ट्रेन को लेकर समिति ने लिया निर्णय। घेरा समिति की हुई बैठक। दरअसल उदयपुर नगर निगम घेरा समिति की बैठक गुरुवार को आयोजित हुई। बैठक में महापौर जीएस टाक, उप महापौर पारस सिंघवी, घेरा समिति के अध्यक्ष मनोज चौधरी सहित सभी सदस्य मौजूद रहे। निगम का नया बोर्ड बनने के बाद यह पहली बैठक थी। बैठक के बाद घेरा समिति अध्यक्ष मनोज चौधरी ने बताया कि बैठक में निगम के वाहनों पर रंग रोगन और मरम्मत करने, गुलाब बाग में बच्चों की ट्रेन चलाने और शहर में शौचालय साफ करने के लिए 5 गाड़ियों सहित लोडर, जेसीबी, डंपर के खरीदने के प्रस्ताव लिए गए। आपको बता दें कि गुलाब बाग में बच्चों की ट्रेन के लिए पहले भी प्रोजेक्ट तैयार किया गया था, लेकिन ट्रेन के ट्रैक बनवाने में परेशानी का सामना करना पड़ रहा था, जिसके चलते अब एक बार फिर नई ट्रैक का नक्शा इस बैठक में प्रस्तुत किया गया, जिस पर महापौर और उप महापौर ने निगम की तकनीकी अधिकारी के साथ एक बार फिर से देखते हुए आगे की कार्रवाई को प्रारंभ करने के निर्देश दिए। वहीं शहर में शौचालय को साफ करवाने के लिए निगम के पास वर्तमान में केवल 5 वाहन ही उपलब्ध है, जबकि शहर में करीब 350 शौचालय है। इनको साफ करवाने में दिक्कत आ रही थी, इसलिए इस पर घेरा समिति ने बैठक में 5 वाहन और उपलब्ध करवाने का प्रस्ताव को पास किया। पहली बैठक थी और उसमें उदयपुर की सफाई व्यवस्था अच्छे चले, उसके लिए आज सब बिंदु में प्रस्ताव लिए गए। उसके लिए नगर निगम में हम लोगों ने लोडर, जेसीबी, ग्राउंड मशीन, डंपर आदि खरीदने पे और एआरसी के तहत उनको कॉन्ट्रैक्ट पे लेने के लिए किया, ताकि आने वाले बारिश के मौसम को देखते हुए हम नालों की सफाई, जलकुंभी निकालने के लिए तालाबों में से जितनी ज़्यादा हम जलकुंभी निकाल सकते हैं उसके लिए भी हमने पूरा प्रयास किया। इसके साथ ही हम लोगों ने शहर में सिटी बस, स्मार्ट सिटी तो कॉरपोरेशन चला रहा है, मगर उसके अलावा जो रूट छूटते हैं उसके लिए भी हमने अपनी एक प्रोजेक्ट रखा है। उसके हम अध्ययन करके और नए मार्गों पे कहाँ पर सिटी बसें चली जा सकती है उसके ऊपर भी हमने एक प्रस्ताव लिया है। हमने गुलाब बाग में रेल इसी वर्ष चले, उसके लिए आज पूरा ट्रैक के ऊपर अध्ययन किया और ट्रैक का देखा है कहाँ रेलवे स्टेशन होगा, कहाँ नहीं होगा। बहुत जल्दी हम गुलाब बाग में भी उसको फाइनल करके रेल चलाने के लिए उसकी कार्रवाई को शुरू करने वाले हैं। इसी तरह से क्रूज पे जो पानी में पिछोला में उतारने जा रहे हैं, उस क्रूज के लिए भी हमने आज विस्तार से चर्चा की है कि क्रूज में आने वाले जितने भी शर्तें हैं, बिंदु हैं, उनको पूरी तरह से अध्ययन करके किसी भी तरह से कोई कमी नहीं रहे। बाहर की थर्ड पार्टी द्वारा भी अगर इसकी सुरक्षा की जांच करवाई जानी पड़े तो उसकी करवाएंगे। और उसके बाद में, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा उदयपुर के लिए एक सौगात है, उदयपुर के लिए कोई नई चीज़ देने के लिए हम प्रयास कर रहे हैं और हम शर्तों के आधार पर साफ है कि इसमें से कोई भी चीज़, न तो जल प्रदूषण होगा, न मानव हानि कोई होने का खतरा इसमें होगा, न ये क्रूज कोई बहुत तेज़ गति से चलेगा जिसके कारण मछली या जल के जितने भी प्राणियों को कोई नुकसान होए। उसके ऊपर भी चर्चा करके हम इसको क्रूज को उतारने के लिए, सब सेफ्टी के साथ उतारने के लिए हम प्रयास कर रहे हैं। कुछ शौचालय भी खराब पड़े हुए हैं, तो गाड़ियाँ उसी तरफ से जाएगी। हाँ, शौचालय के लिए पहले हमारे पास 5 शौचालय धोने के लिए 5 गाड़ियाँ हैं। हमारे पास करीब 350 से ऊपर शौचालय है। जो 5 गाड़ियाँ कमी पड़ती है, तो आज हमने प्रस्ताव लिया है कि 5 और गाड़ियों को तैयार करके और 10 ही सेक्टर में एक गाड़ी भेजें, ताकि शौचालय प्रतिदिन धुलाए जा सकें और उसमें से गंदगी कम हो।